यार क्या हो रहा है। चलो भाई ये चालू कर दी भाई ने मसाज। हाय हाय, क्या बात है। जो भी है मगर भाई ये बहुत अच्छी मसाज करता है और काफ़ी पुराना गाड़ी लग रहा है। बाकी आप देख सकते हैं इसे। आपको भी दिखाएंगे कुछ इन दिनों में। क्या अगर कह रहे हैं कोई भी भाई? गर्ल्स अगर कोई मसाज कराना चाह रही है तो भाई इनसे ज़रूर मिले, क्योंकि इनकी मसाज करने का तरीका है भाई